सर ये ना मेरा एचपी का लैपटॉप है। हाँ इसके हाँ। स्पीकर में से ना खर खर करके आवाज आ रही है। अच्छा स्पीकर अच्छा में अच्छा। यूट्यूब पे कुछ भी देखो कुछ समझ में नहीं आता, सब फटता है इसका तो स्पीकर। स्पीकर चेंज करना पड़ेगा, हो स्पीकर जाएगा। का प्रॉब्लम है। 100% स्पीकर चेंज स्पीकर करेंगे तो हो जाएगा। हो जाएगा, 100% हो जाएगा। आप मुझे केवल 5 मिनट दीजिए, आपके सामने स्पीकर चेंज कर देता अच्छा, हूँ। 5 मिनट में हो जाएगा। यस, ओनली 5 मिनट। ठीक है सर, कर दीजिए। गाइस, ये है HP 15DA का लैपटॉप। इस लैपटॉप का स्पीकर चेंज करने से पहले बैक साइड के पूरे स्क्रू को ओपन कर देंगे। बैक साइड के सारे स्क्रू ओपन करने के बाद हम बेस तो कुछ इस तरह से ऊपर करेंगे। नजदीक है ना, ये देखो आपका स्पीकर, देखो ये दोनों स्पीकर है, ये पूरा अंदर लगता है एकदम। आपको पूरा सबसे पहले बैटरी को निकालेंगे, फिर बोर्ड को निकालेंगे, फिर आपका नंबर आएगा स्पीकर का। बैटरी निकालने के बाद बोर्ड के सारे स्क्रू को ओपन कर लेंगे। इस बैटरी को निकालने के बाद हिंजेस के सारे स्क्रू को ओपन कर देंगे। हिंजेस के सारे स्क्रू ओपन करने के बाद टच पैड को बाहर निकाल लेंगे। बोर्ड के सारे स्क्रू ओपन करने के बाद बोर्ड को भी बाहर निकाल लेंगे। भाई ये देखो अभी आपका स्पीकर कितना अंदर लगा हुआ है, अब ये बाहर निकल रहा है। ठीक है, अब हम पुराने स्पीकर को फेंक देंगे और नए स्पीकर को लगा देंगे। अब न्यू स्पीकर को लगाने के बाद वापस से हम बोर्ड को लगा करके फुल पैक कर देंगे। बोर्ड लगाने के बाद वापस से हम टॉप को लगा देंगे। अब सबसे एंड में बैटरी को भी लगा देंगे। तो गाइस, सबसे एंड में हम बेस को लगा करके फुल पैक कर देंगे। जब तक आप हमें कमेंट करके बताएं कि आप वीडियो कहां से देख रहे हैं। तो ये लो, आपका लैपटॉप फर्स्ट क्लास रेडी हो गया, अभी स्पीकर चलने लगा। अरे हाँ सर, इसका स्पीकर तो एकदम क्लियर और एकदम फर्स्ट क्लास, एकदम लाउड बजने लग गया है। गाइस, आप लोग भी फटाफट से आके ऑफिस पर विजिट करें और आपके लैपटॉप में जो भी प्रॉब्लम है सर फटाफट से करके दे देंगे 5 मिनट के अंदर। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब भी जरूर से करें।